Today we are starting with endodontics, and the first topic we are going to discuss is pulp anatomy, okay? Then Wins classification. Have you heard of Wins classification, anyone, before? Yes. Okay, yes. You have studied in your final year interns Bertus's classification. Yes. Okay, so we'll be discussing this and Krasner and Ranko's law. Okay, these are the four topics we are going to discuss today. Okay, so first let's discuss isthmus. What is isthmus? Okay, so isthmus kya hota hai, iske bare mein hum pehle discuss karenge. So isthmus is a narrow ribbon shaped communication between two root canals. Okay, it is a communication between two root canals, okay, that contain pulp or pulp derived tissue. So ye do dekho root canal hai, socho kuch yaha pe join hai, so it contains pulp or pulp derived tissue, some tissue related to pulp. Okay, this is known as isthmus. Getting the point? Isthmus is a narrow, it's very narrow, okay, then ribbon shaped, okay, communication between two root canals. It is a communication between two root canals. Communication between two root canals. I'll show you the pictures. Two root canals that contain pulp or pulpally derived tissue. Okay, fine. Samajh mein aaya? So let's see the picture. So there are five type of isthmus. Okay, so type one, see, this is the isthmus. Okay, these are two root canals and this is the isthmus, a fine ribbon like structure. Type one is incomplete isthmus. It is faint communication between two canals. So type one, one and I look similar, right? So one for incomplete isthmus, yaad rakhna, okay? One for incomplete isthmus. Type 2 is characterized by two canals with a definite connection between them. So two canals with a definite connection, complete isthmus. Okay, so you see here, type 1, this is a faint communication between two canals. These are two canals, okay, but this is a faint communication, not very much prominent, faint communication. But here it is a complete isthmus, okay, complete isthmus. So this is type 2. Okay, now type 3 is a very short complete isthmus between two canals. So see, this is very long, right, completely covered, but this is very short. Isthmus is fine, but it is very short isthmus, type 3. Okay, very short, complete, but it is complete. Okay, type 4, complete or incomplete isthmus between three or more canals. So see, 1 2 3 4 canals are there. So type 4 is complete or incomplete incomplete isthmus. So it can be complete or it can be incomplete between three or more canals, between three or more canals. Okay, and what is type 5? Type 5 is marked by two or three canals opening without visible connection. So see, there is no connection, no isthmus is there. Okay, no connection, they are just opening by themselves. Okay, so this is type 5. Okay, so let's revise again. Type 1 mein kya hai? Faint communication. Okay, there is a faint communication. Type 2 is characterized by two canals and complete isthmus. Yaha pe complete isthmus hai. Okay, type 1, faint connection. 1 is faint. Faint se kaise yaad rakhoge? 1 mein bola incomplete. Okay, another 1 is the first. Okay, first ko hum 1 bolte hai. So first for faint. Please remember it. Anyway, you just remember it. The main thing is to remember. How you remember it, it does not matter. But and the thing is that you need to remember. Type 2 is characterized by two canals. So two canals are there with a definite connection between them, complete isthmus. Okay, type 3 is a very short complete isthmus. So type 3, you have a short complete isthmus is there. Type 4, complete or incomplete isthmus between three or more canals. Okay, type 4 mein kya hai?
थ्री और मोर कैनल्स, देखो यहाँ पे चार कैनल है, और टाइप फाइव क्या है, नो कनेक्शन आर देयर, वी कैन सी टू और थ्री कैनल्स ओपनिंग बट नो कनेक्शन इज देयर. तो दिस फाइव यू नीड टू रिमेम्बर, ओके, फाइव टाइप्स ऑफ इस्थमस यू नीड टू रिमेम्बर, ओके. दिस माइट कम एज इमेज बेस्ड क्वेश्चन और इट मे कम एज वन लाइनर ऑल्सो, टाइप वन ये है, टाइप टू देर इज एन इस्थमस, इट इज लाइक दिस, सो विच टाइप इट इज, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, टाइप फोर, प्लीज टेल अस, ओके. सो नाउ समथिंग सम दिस ट्रिविया, मैक्सिलरी फर्स्ट प्रीमोलर चांसेस ऑफ मेजियल परफोरेशन बिकॉज ऑफ शार्प मेजियल कॉनकेविटी. सो व्हेन वी डू एक्सेस ओपनिंग फॉर मैक्सिलरी फर्स्ट प्रीमोलर देयर आर चांसेस दैट देयर विल बी परफोरेशन. व्हाई देयर इज परफोरेशन, बिकॉज देयर इज शार्प मेजियल कॉनकेविटी. So in the mesial side there is some concavity, because of that there are high chances that we may perforate. जो आपका बार है वो परफोरेट होके निकल जा सकता है, आर पार हो सकता है, ठीक है, आर पार हो जाना उसको बोलते हैं परफोरेशन, ओके. देन अदर टीथ विथ मेजियल परफोरेशन मैंडिबुलर इंसाइसर, तो मैंडिबुलर इंसाइसर ऑल्सो there are chances that it can get perforated, okay, because of narrow major distal dimension. So it is a very narrow, it is the smallest teeth, right? So it has a very narrow major distal dimension, that's why it has chances of mesial perforation, okay. Now we'll study Wayne's classification, okay. So abhi Wayne's classification ke bare mein baat karenge. Wayne's classification mein kya hota hai, there are four types of canals, okay, four types of root canal morphology. टाइप वन में क्या है, वन वन, टाइप वन इज नोन एज वन एल वन. तो वन कैनाल कैनाल एट वन कैनाल एट ओरिफिस एंड वन कैनाल एट एपाइकल फोरामिना. तो एक कैनाल ओरिफिस में है, यहाँ पे एक कैनाल है, और जो खत्म भी होता है एक कैनाल है. तो दिस इज नोन एज वन वन, दिस इज टाइप वन, ओके. टाइप टू क्या है, टू वन, तो दो दो इन द ओपनिंग देयर आर टू, ओके. बट वेन दे गो डाउन कुछ mm जाने के बाद, 6-7 mm जाने के बाद या 8 mm जाने के बाद ये एक कैनाल फॉर्म हो जाता है, ओके. तो दिस इज 2-1 एंड इट इज ऑल्सो नोन एज 2, ओके. टाइप 3 इज दो, स्टार्टिंग में भी दो था और बाद में भी दो है, ठीक है. तो दिस इज 2-2 और टाइप 3, ओके. एंड टाइप 4 में क्या होता है, 1-2, पहले एक था और बाद में यहाँ पे जाके दो हो जाता है, ओके. सो दिस इज टाइप 4. आर यू गेटिंग द पॉइंट एवरीवन, प्लीज आई वांट टू हियर फ्रॉम यू, यू आर गेटिंग व्हाट आई एम टेलिंग, यस सर, इज इट क्लियर, ओके ओके फाइन फाइन. तो फिर भी मैं रिपीट करता हूँ एक बार. तो टाइप 1 देखो, कैनल ओरिफिस एक है और इसका जो एपाइकल फोरामिना भी एक ही है, तो दिस इज 1-1. यहाँ पे दो ओरिफाइस है और एक एक एपाइकल फोरामिना, एक एपाइकल फोरामिना में खत्म हो रहा है. यहाँ पे दो से स्टार्ट हुआ, दो पे खत्म हो रहा है. यहाँ पे एक से स्टार्ट हुआ, दो पे खत्म हो रहा है. तो कॉमन इन मैंडिबुलर फर्स्ट मोलर, ये जो 1-2 है, 4, इट इज कॉमन इन मैंडिबुलर फर्स्ट प्रीमोलर, ओके. एंड 70% ऑफ द टीथ आर टाइप 1, ओके, ऑफ मैंडिबुलर फर्स्ट प्रीमोलर. 70% क्या होता है, वेन्स टाइप 1 होता है. बट देयर आर 23% टाइप 4. तो ये टाइप 4 जो होता है, दे आर वेरी डिफिकल्ट टू ट्रीट, वेरी डिफिकल्ट. ये जो है, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू ट्रीट. टाइप 4 इज वेरी डिफिकल्ट टू ट्रीट, ओके. टाइप 4 इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टू ट्रीट, ओके. So that's why it is also known as enigma of endodontis, okay, enigma of endodontis. आप इसका मीनिंग प्लीज देख लेना नेट पे, what is enigma, enigma of endodontis. तो अभी मैं we will talk in detail each of the classification. 1-1 I don't think any explanation is needed. एक canal orifice है और एक apical foramina है, ठीक है. 2 के बारे में बात करेंगे. 2 में क्या होता है, 2-1, okay.
two canal orifices and one apical foramina, one canal till full working length and other canal till point of intersection. तो इसमें आप जो एक्सेस ओपनिंग करोगे, एक्सेस ओपनिंग करने के बाद आप वर्किंग लेंथ लोगे, फिर आपको रूट कैनाल बीएमपी करना है, तो कैसे करोगे? तो एक कैनाल आप अप टू द फुल वर्किंग लेंथ करो, ठीक है, यहाँ तक करो एक कैनाल, और एक कैनाल इंटरसेक्शन एट द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन तक करो, ठीक है. तो वन कैनाल टिल फुल वर्किंग लेंथ एंड अदर कैनाल टिल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन टू डू द बीएमपी. ओके, प्लेस द फाइल सेपरेटली एंड देन प्लेस द फाइल साइमल्टेनियसली. तो सेपरेटली पहले फाइल प्लेस करो, देखो कि कैसे जा रहा है. पहले एनाटोमी को यू नो ये करो कि लाइक व्हाट इज द एक्चुअल एनाटोमी, कहाँ पे डाइवर्ज हो रहा है वो देखना पड़ेगा, ठीक है. तो प्लेस द फाइल सेपरेटली, पहले एक एक करके देखो, फिर आप देखो दोनों साइमल्टेनियसली देखे. ओके, कि यहाँ पे एक फाइल डाला तो ये एक फाइल जाके अटक जाएगा यहाँ पे, दैट मींस द कैनाल इज दिस साइड. ओके, तो मेजियोलिंगल और पैलेटल आर मोस्ट स्ट्रेट फुल वर्किंग लेंथ. वी शुड गो फॉर फुल वर्किंग लेंथ इन मेजियोलिंगुअल और पैलेटल. जनरली दे आर स्ट्रेट कैनाल्स. ओके, कैनाल्स आर स्ट्रेट. ओके, सो वी कैन गो फॉर फुल वर्किंग लेंथ. एंड मेजियोबकल जो है उसमें कर्वेचर है, तो वी कैन गो अप टू पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन. ओके, इफ यू डोंट डू दैट देयर आर चांसेस ऑफ फ्रैक्चर. ओके, नाउ टाइप फोर. टाइप थ्री बात नहीं किया यहाँ पे. टाइप थ्री टू टू है, तो इट इज नॉट डिफिकल्ट, इजी है, ठीक है. टाइप फोर के बारे में बात करेंगे. तो टाइप फोर में इट रिसेम्बल एच अल्फाबेट. ओके, तो यहाँ पे अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है, बट जनरली इट इज लाइक दिस. ओके, एच की तरह होता है ना, एच अल्फाबेट. ओके, तो इट इज लाइक दिस. ओके, तो कॉमन इन मैंडिबुलर फर्स्ट प्रीमोलर. ओके, 70% विंस टाइप 1, 23% विंस टाइप 4, कैन नॉट बी व्यूड इन एक्सरेस. तो ये जो दो कैनाल्स है आप, क्योंकि एनाल्स तो क्या, जो आपका जो एक्सरे लेते हैं तो एक साइड में लेते हैं ना, तो दोनों साइड दिखाई थोड़ी देगा, दोनों साइड दिखाई नहीं देता है. तो वी शुड डू व्हाट, प्रिपेयर टू कैनाल टिल फुल वर्किंग लेंथ बाय मॉडिफाइंग द एक्सेस ओपनिंग, कटिंग अ लिटिल एक्स्ट्रा. तो हमको क्या करना है, देखो ये जैसा है, ठीक है, तो इसको हम थोड़ा एक्स्ट्रा कट कर देंगे, ठीक है, थोड़ा एक्स्ट्रा कट करके इसको हम ये कर सकते हैं. देन वी कैन गो इनसाइड द कैनाल. ओके, सो दैट्स व्हाई वी शुड प्रिपेयर टू कैनाल टिल फुल वर्किंग लेंथ बाय मॉडिफाइंग द एक्सेस ओपनिंग. तो हाउ टू ट्रीट दिस टाइप ऑफ रूट कैनाल, एक्स्ट्रा कटिंग. ओके, एक्स्ट्रा कटिंग करके थोड़ा शेप बना लेना है, ताकि वी कैन डू द BMP nicely. BMP पता है, biomechanical preparation, the shaping and cleaning what we do. Okay, so फिर resembles lower H alphabet. I told you H alphabet की तरह होता है, ऐसे होता है, ठीक है. Then it is known as enigma to endodontist. Mandibular first premolar. Enigma क्यों होता है? Perforation का chances ज़्यादा होता है. And what I told in the last slide, enigma why? 23% type 4 होता है, तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू ट्रीट, दैट्स व्हाई आल्सो इट इज नोन एज एनिग्मा टू एंडोडोंटिस. ओके, देन व्हाट इज फास्ट ब्रेक अपीयरेंस, कैनाल इज बाइफर्केटिंग. और देखो फास्ट ब्रेक अपीयरेंस क्या होता है, सोचो एक्सरे में आपको दिखाई देगा एक बड़ा कैनाल दिखाई देगा, ठीक है, ऐसे एक कैनाल दिखाई देगा, एंड यू विल सी दैट सडनली इट डिसअपीयर्ड, कहीं गायब हो गया, यू कैन नॉट सी एनीथिंग. उसका मतलब है आइदर इट हैज बाइफर्केटेड और इट हैज ट्राइफर्केटेड. ओके, सो दैट इज नॉट विजिबल. ओके, सो दैट इज नोन एज फास्ट ब्रेक अपीयरेंस. ओके, फास्ट ब्रेक अपीयरेंस वो रेडियोलॉजी में नहीं दिखाई देता है. रेडियोलॉजी में सिर्फ आपको एक कैनाल दिखाई देगा, सडनली गायब हो गया, सडनली डिसअपीयर. कैनाल इज बाइफर्केटिंग और ट्राइफर्केटिंग. वन बिग कैनाल व्हिच सडनली डिसअपीयर्स, दैट मींस इट इज बाइफर्केटिंग और ट्राइफर्केटिंग. ओके, तो वी आर डन विथ विंस क्लासिफिकेशन. ये टाइप वन है, 1-1 याद रखो. ये टाइप टू है, 2-1. ये टाइप थ्री है, 2-2. टाइप फोर है, 1-2. ओके, तो प्लीज रिमेम्बर दिस क्लासिफिकेशन. इसका पिक्चर पूरा आंखों में बसा लो अपना, ठीक है. अब वी विल डिस्कस वेर्टुसिस क्लासिफिकेशन. सो विंस क्लासिफिकेशन में कितना था टाइप्स, हाउ मेनी टाइप्स इन विंस क्लासिफिकेशन, प्लीज टेल मी. Four types. But in case of vertusis classification, there are
8 टाइप्स, तो 8 टाइप्स हो गया, तो हमारे लिए दिक्कत हो गया, अब याद कैसे रखेंगे, कुछ तो तकनीक निकालना पड़ेगा। तो लेट्स सी वर्टिसेस क्लासिफिकेशन में क्या होता है। वन होता है, ठीक है, ये वन है, ये टू वन, दो आपका कैनाल ओरिफेस, एक एपाइकल फोरामेन, वन टू वन होता है, टू होता है, वन टू होता है, टू वन टू होता है, वन टू एंड थ्री। अब कैसे याद रखेंगे ये इतना सारा, पर पहले याद रखने से पहले थोड़ा डिटेल में इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो ये देखो टाइप वन है, ठीक है, सिंगल कैनाल एक्सटेंड फ्रॉम द पल्प चेम्बर टू द एपेक्स। तो सिंगल कैनाल एक्सटेंड फ्रॉम द पल्प चेम्बर टू द एपेक्स तक एक ही है, ठीक है। टाइप वन इजी, दिस इज टाइप टू। टू सेपरेट कैनाल्स लीव द पल्प चेम्बर एंड ज्वाइन शॉर्ट ऑफ द एपेक्स टू फॉर्म वन कैनाल। दो कैनाल से स्टार्ट होता है और बाद में इन लोग दोस्ती करके एक कैनाल बन जाते हैं। हाँ, तू क्या, मैं क्या, हम दोनों एक है, ठीक है। तो टाइप थ्री क्या है, वन टू वन, पहले एक होते हैं, फिर सेपरेशन हो जाता है, डाइवोर्स हो जाता है, फिर से कुछ रिश्तेदार आके उनको मिला देते, सुलझा देते, ओके नहीं यू स्टे टुगेदर। तो दिस इज वन टू वन, ओके, दिस इज टाइप थ्री। टाइप थ्री इज वन टू वन, ओके। टाइप फोर दोनों अलग अलग, पहले से ही सेपरेट है, दे आर क्या बोलते हैं उसको, सिंगल, हाँ नॉट क्या क्या जो भी है वो नहीं है, वो सिंगल है, ठीक है। टाइप फाइव क्या है, वन टू, ओके, पहले एक होता है बाद में दो हो जाता है, ठीक है। इट्स लाइक द टेल ऑफ द फिश ना, फाइव देखो, फाइव है ना, फाइव यू रिमेम्बर, फाइव फिश, टेल ऑफ फिश कैसे होते हैं, बचपन में ड्रॉ करते थे ना हम लोग, ऐसे होता है मछली, समथिंग लाइक दिस वी यूज टू ड्रॉ। तो ये टेल ऑफ द फिश की तरह है ना, तो वन टू, ओके, सो फाइव से याद रखो फिश एंड फिश से याद रखो वन टू, ठीक है। सिक्स क्या होता है, सिक्स इज लाइक कैपिटल एच, ओके, देखो यहाँ पे टू वन टू, दो एक दो, दो एक दो, ठीक है। इट्स लाइक इट्स इट आई एम फीलिंग लाइक आई एम वो कर रहा हूँ ना, बैडमिंटन खेल रहा हूँ, एक दो, टू वन टू, लव टू वन टू, दिस इज टू वन टू, ओके। टाइप सेवन में क्या होता है, वन टू वन टू, ओके, वन टू वन टू। तो हम टेक्निक बताएंगे इसका कैसे याद रखने का। टाइप थ्री, टाइप थ्री और टाइप एट कितना है, तीन कैनाल है और तीनों सेपरेट है, तो वी कैन रिमेम्बर। अब एक नया मूवी निकल रहा है रणवीर सिंह का, पता है क्या नाम है, बताओ तो कोई, एनीवन, मूवी जो देखते हैं, नहीं देखते हैं क्या, कोई भी मूवी, सब पढ़ाई करते हैं, हाँ, एनीवन कैन टेल मी, रणवीर सिंह का नया मूवी एक आने वाला है, क्या क्या है, अभी आईपीएल में वो बहुत सारा क्रिकेट का ऐड कर रहा था, क्यों कर रहा था, ही वाज वो प्रमोटिंग व्हाट, 83 83 83 83 में क्या हुआ था, इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था, कपिल हाँ, कपिल देव का वो कर रहा है ना। तो 83 देखो, टाइप एट ये तीन होता है, ठीक है, तो 83 याद रखो, ठीक है। तो फाइव याद रह जाएगा, फोर याद रहेगा, फोर में दो होता है, तो तीन तो हमको ऐसे ही याद हो गया, और वन तो याद रहेगा, वन वन, तो कि कौन सा याद हुआ हमारा, वन वन हो गया, ठीक है। टाइप फोर हो गया, फोर कितना कैनाल होता है, दो कैनाल सेपरेट। फाइव हो गया, फाइव क्या होता है, वन टू, ठीक है। देन एट हो गया हमारा, एट कितना होता है, 83, ठीक है, 83 में कपिल देव ने हमको वर्ल्ड कप जिताया था। नाउ लेट्स लेट्स मेक अनदर वे टू मेमोराइज दिस थिंग, ओके। तो पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे वन लिख देते हैं, वन फिर टू, ठीक है। तो फिर क्या करेंगे, और यहाँ पे ये हो गया टाइप वन टू, फिर यहाँ पे टू लिखेंगे, ठीक है। तो वन टू है ना, तो यहाँ पे लिख दो आप वन टू, और इसके साथ देखो वन और टू, वन ये टाइप वन, ये टाइप टू, फिर ये टाइप थ्री में वन टू दोनों को मिला लो और साथ में वन को जोड़ लो, ठीक है। तो समझ में आया, टाइप थ्री याद रहेगा कैसे करना है, अंडरस्टूड। टाइप थ्री यस में ये सर, फर्स्ट लाइन है, ओके, दिस इज द फर्स्ट लाइन, सो वी विल ऐड वन, ओके, ये सेकेंड लाइन है, तो वी विल ऐड टू, ओके। तो टू है यहाँ पे, फिर यहाँ पे वन लिखना है, टू वन, ओके, टू वन, फिर वन लिखो यहाँ पे, फिर से फिर यहाँ पे वन लिखो, सबके साथ में हम लोग, टू वन हो गया, अभी ये टू वन हो गया, ठीक है।
या टू के बाद 1 2 होगा, ओके पीछे में लगाना है हमको 2, ठीक है। तो 2 2 लगा दिया यहाँ पे, फिर ये होगा यहाँ पे भी 2 लगाया, फिर 1, रुको जस्ट अ मिनट, आई एम ऑल्सो गेटिंग कन्फ्यूज, अच्छे से नहीं सीखा है मैंने, रुको, 1 फिर 2 2 1 फिर 1 2 1, ओके फिर 2, फिर आपका 1 लिखना है, 2 1 लिखना है, ये लिखना है आपको, 2 1 हो गया, फिर 2 1, हाँ ये, फिर 2 1 लिखना है यहाँ पे, ठीक है, फिर हाँ ये ठीक है, इसको आप खुद याद रखना, ठीक है, ये यहाँ तक मैं बताता हूँ, 1 1 हो गया, ठीक है, 2 1 तो पता चल गया हमको, 1 के बाद 2 1 होगा, और ये 1 2 1, ठीक है, 2 में 1 1 लिखना है पहले, ये 2 1 है, इसको ऐसे लिखना है 2 और 1, ठीक है, तो इसके पीछे में 2 लगाना है और इसके पीछे में भी 2 लगाना है, तो 2 1 2 हो गया, ठीक है, 3 4 5 6 याद रह गया, सातवां आपको खुद याद रखना है, ठीक है, मोस्ट डिफिकल्ट, ये डिफिकल्ट है याद करना, तो 2 1 2, ये 7 नंबर जो है आप खुद से याद रखना, ठीक है, और 8 तो मैंने बोल ही दिया, जो 83 वर्ल्ड कप से याद रखो, ठीक है, तो अगेन रिवाइजिंग, 1 फिर 2 1 फिर 1 2 1, ठीक है, टाइप 4 हो गया 2, ठीक है, टाइप 5 क्या है, और वो तो टाइप 5 बोला था मैंने, 5 फॉर फिश, तो फिश का टेल देख लो, 1 2, ठीक है, टाइप 6 2 1 2, टाइप 7 खुद से याद रखो, और टाइप 8 तो इजी है, इट इज 83, ओके, तो दिस इज विद वेट्रिसेस क्लासिफिकेशन, आप क्रेशनर एंड रैनकोस लो, कोई कोई रेशनर एंड रैनकोस लो भी बोलता है, कोई कोई क्रेशनर, ये सब वो होता है ना, जैसे सुनामी को TSU लिखते हैं, क्या बोलते हैं उसको, साइलेंट साइलेंट लेटर, तो क्रेशनर एंड रणकोस लो में द नोट्स फॉर एग्जामिनेशन यू प्लीज गो थ्रू योर एंडोडोंटिक्स बुक जिसका नाम है ग्रॉसमैन, ओके फॉर राइटिंग द आंसर, बट यहाँ में टू सिंप्लीफाई द थिंग्स आई हैव नॉट रिटन द एग्जैक्ट कॉपी, जहाँ जैसे बुक में लिखा है वैसे मैंने नहीं लिखा है, तो पहला क्या है, लॉ ऑफ सेंट्रलिटी, इफ यू टेक ए सेक्शन एस सी जे, पाल चेंबर विल बी एब्सोल्युटली सेंट्रल इन द टूथ, तो एक सेक्शन लिया हमने, सोचो एक दांत है, ठीक है, इसको हमने सी जे पे कट कर लिया, ठीक है, सी जे पे एक सेक्शन लिया, अब हम ऊपर की तरफ से देख रहे हैं, ये हो गया हमारा जो दांत है, तो इसका क्या है, कैनाल जो होगा एकदम सेंटर में होगा, दिस इज कॉल्ड लॉ ऑफ सेंट्रलिटी, ठीक है, फाइन, समझ में आया एवरीवन, इजी, ओके, नींद आ रहा है सबको, यस ओके ओके, सर नींद सो मत जाओ यार क्लास में, प्लीज प्लीज, आई एम डूइंग सो मच ऑफ हार्ड वर्क ना, ये सब स्लाइड्स बनाने के लिए आप लोगों को, तो आप क्लास में सो जाओगे तो अच्छा नहीं लगेगा, और मुझे दिखाई भी नहीं दे रहा है आप सो रहे हो कि क्या कर रहे हो, दैट इज अप टू यू ना, बी ट्रूथफुल टू योर सेल्फ ना, आप सोओगे तो आपका ही नुकसान है, कोई मेरा तो क्या जाएगा, मैं क्लास दूंगा खत्म हो जाएगा, आई हैव नथिंग टू डू, बट द एफर्ट आई एम पुटिंग इन गिविंग यू दिस क्लासेस एंड टाइम आई एम टेकिंग, सो प्लीज डू गिव सम रेस्पेक्ट फॉर दैट, ओके, एनी वे आई डोंट थिंक एनी ऑफ यू आर स्लीपिंग, पर सो भी जाने से कोई वो नहीं है, जैसे स्टूडेंट लाइफ में ऐसे होता है, सब कोई सोते हैं, एक बार मैं सो गया था क्लास 12 में, तो क्लास 12 या 11 में था सर, वो लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन पढ़ा रहे थे, तो अचानक से क्या बोलते हैं योनिंग कर लिया मैं क्लास में, ट्यूशन में था, तो सर ने बोला आई थिंक द क्लास हैज गॉट टू लॉन्ग, वी शुड स्टॉप हियर, तो ऐसे करके खत्म कर दिया था क्लास, तो मेरे को बहुत शर्म लगा था उस दिन, तो लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रिटी क्या है, चैम्बर विल बी एब्सोल्युटली कॉन्सेंट्रेटिक टू द शेप ऑफ एक्सटर्नल टू स्ट्रक्चर, तो कॉन्सेंट्रिटी कॉन्सेंट्रिक मतलब क्या है, एक सेंटर होता है ना, इसको कॉन्सेंट्रिक बोलते हैं हमको, ठीक है, इसको कॉन्सेंट्रिक बोलते हैं, तो इसमें भी क्या है, लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रिसिटी में जैसे एक आपका दिस इज द सीजे में हमने ऐसे कट किया इसको, ठीक है, तो ये इसका शेप है ऐसे है, तो जो रूट कैनाल भी होगा उसका शेप भी ऐसे ही होगा, यहाँ पे एक कॉन्केविटी है ना, तो रूट कैनाल में भी एक कॉन्केविटी होगा, दिस इज नोन एज लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रिसिटी, तो एक है लॉ ऑफ सेंट्रलिटी, एक है लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रिसिटी, ओके, तो नाउ लॉ ऑफ ओरिफिस लोकेशन, ओके, तो यहाँ पे आपको बुक में बहुत सारा दिया हुआ है, लॉ ऑफ सेंट्रलिटी सेम है, लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रिटी सेम है, लॉ ऑफ द सी जे ठीक है, तो यहाँ पे आपको बुक में दिया है लॉ ऑफ सिमेट्री 1, लॉ ऑफ सिमेट्री 2, ऐसे करके दिया है, लॉ ऑफ ओरिफिस लोकेशन 1,
लॉ ऑफ ऑरिफिस लोकेशन टू एंड लॉ ऑफ ऑरिफिस लोकेशन थ्री ऐसे कुछ दिया है, तो आई एम डूइंग सेपरेट फ्रॉम दैट। आप किताब से नोट्स लिखना है, आप किताब से लिख लेना प्लीज, ठीक है? प्लीज डोंट फॉलो दिस नोट, दिस यू यूज फॉर जस्ट अंडरस्टैंडिंग। तो ओरिफिस आर फाउंड एट द जंक्शन ऑफ फ्लोर एंड वॉल। तो क्या होता है, जो ओरिफिस होता है, ओरिफिस पता है ना, जो कैनाल ओरिफाइस होता है वो क्या होता है, एट द जंक्शन ऑफ फ्लोर, ये फ्लोर है ठीक है, पर्पल फ्लोर है और ये वॉल है, तो ये पॉइंट एंगल में आपको, ये पॉइंट एंगल जो है यहाँ पे आपको ओरिफिस मिलेगा, ठीक है? दिस इज लॉ ऑफ ओरिफिस लोकेशन। ओके, नेक्स्ट इज द ओरिफिस ऑफ द रूट कैनाल्स आर लोकेटेड एट एंगल्स इन द फ्लोर वॉल जंक्शन। तो कुछ एंगल में होता है, तो ये जैसा एक एंगल है ठीक है, दिस इज एन एंगल राइट, दिस इज ए पॉइंट एंगल, ये जो ओरिफिस है दिस इज वन लाइन, दिस इज वन लाइन, तीन जब मिलके बनते हैं तो पॉइंट एंगल होता है, दो लाइन मिलके बनते हैं तो लाइन एंगल होता है, तो ये पॉइंट एंगल में होता है ठीक है। द ओरिफिस आर लोकेटेड एट द एंगल्स इन द फ्लोर वॉल एंड जंक्शन, जंक्शन और फ्लोर वॉल में, जंक्शन दिस इज द जंक्शन एंड फ्लोर वॉल का उसमें जंक्शन में होता है ठीक है। फ्लोर विल बी डार्कर इन कलर कंपेयर टू द कलर ऑफ द वॉल। देखो ये फ्लोर है, दिस इज डार्कर इन कलर, फ्लोर डार्कर इन कलर है ठीक है, फ्लोर इज डार्कर इन कलर देन द वॉल। इसका फोटो भी मैं दिखाऊंगा, देखो आई थिंक हाँ ये है फोटो, तो ये है फोटो, देखो ये देखो फ्लोर कितना डार्क है राइट, फ्लोर इज वेरी डार्क ओके, देन द वॉल, वॉल देखो यहाँ पे वॉल सफेद है पर द फ्लोर इज वेरी डार्क ओके। तो द ओरिफिस ऑफ द रूट कैनाल आर लोकेटेड एट द टर्मिनस ऑफ रूट डेवलपमेंट फ्यूजन लाइन। वॉट आर रूट डेवलपमेंटल फ्यूजन लाइन्स, ये डेंटिनल मैप्स, देखो ये आपको क्या करता है, लेट्स यू, इट टेक्स यू टू द मैप्स, क्या करता है डायरेक्शन देके आपको घर ले जाता है, गूगल मैप क्या करता है आपको डायरेक्शन दिखा के घर ले जाता है, तो ऐसे डेंटिनल मैप्स भी होते हैं। इफ यू फॉलो द डेंटिनल मैप्स, आपको हर कैनाल में नहीं मिलता है बट सम टीथ्स यू विल गेट द डेंटिनल मैप, इट्स वेरी क्लियरली विजिबल, देखो यहाँ पे इतना क्लियरली विजिबल है, दिस इज नोन एज डेंटिनल मैप। इसको फॉलो करोगे कैनाल में, आपने यहाँ पे एक्सेस एक्सेस किया, फिर देखोगे ये डेंटिनल मैप दिखाई दे रहा है, इसको फॉलो करो करो करो, आपको कैनाल मिल जाएगा, देखो यहाँ पे भी मिल जाएगा आपको, यहाँ पे भी मिल जाएगा। तो द ओरिफिस ऑफ द रूट कैनाल आर लोकेटेड एट द टर्मिनस ऑफ रूट डेवलपमेंट फ्यूजन लाइन एट द एंड ऑफ डेंटिनल मैप, डेंटिनल मैप का एंड में मिलता है ठीक है, एक्सेप्ट फॉर मैक्सिलरी मोलर्स। तो मैक्सिलरी मोलर्स अभी भूल जाओ, मैक्सिलरी मोलर्स डज नॉट एग्जिस्ट, तो वी आर स्टडिंग दिस रूल, जो ये एक रूल हम स्टडी करने वाले हैं नंबर ई, इट इज रिलेटेड विथ एक्सेप्ट मैक्सिलरी मोलर्स। तो मैक्सिलरी मोलर्स को छोड़ के जो है वो है ठीक है। इफ एक्सेस कैविटी इज डिवाइडेड मेजियो डिस्टली, तो ये एक्सेस कैविटी को मेजियो डिस्टली हमने एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया है ठीक है, ये बकोलिंग्वल है, दिस इज बकोलिंग्वल, दिस इज मेजियो डिस्टल ओके। तो इसको अगर डिवाइड किया हमने तो मेजियो बक इज डिवाइडेड मेजियो डिस्टली, मेजियो बकल एंड मेजियो लिंग्वल विल बी एट द सेम डिस्टेंस। तो जो कैनाल है ये मेजियो बकल और मेजियो लिंग्वल कैनाल जो है ये परपेंडिकुलर लाइन से सेम डिस्टेंस में होगा, आपका सेम डिस्टेंस होगा, विल बी एट द सेम डिस्टेंस बोथ द ओरिफिस इन द सेम लाइन परपेंडिकुलर टू द मेजियो डिस्टल लाइन ओके। ठीक है, ये समझ में आया, अंडरस्टूड एवरीवन? यस सर, इट्स क्लियर? यस सर। ओके ओके, फाइन फाइन फाइन, ठीक है। इसमें चार कैनाल दिखा रहे हैं, जनरली वी हैव गॉट थ्री कैनाल्स इन मैंडिबुलर मोलर्स, पर फोर कैनाल्स भी होते हैं ओके, फोर कैनाल्स आर ऑल्सो फाउंड। ऐसे जनरली क्या होता है, मेजियो बकल, मेजियो लिंग्वल, डिस्टल, पर डिस्टो लिंग्वल भी कभी कभी होता है ज्यादा एक्चुअली। जो मेरे गाइड थे लाइक व्हेन आई वाज वर्किंग इन द क्लिनिक, तो उन्होंने कहा मुझे तो प्रणब, मुझे तो ये थ्री कैनाल वाला मैंडिबुलर मोलर कम ही मिलता है, मुझे तो चार कैनाल वाला ही ज्यादा मिलता है। तो इट्स वेरी कॉमन ओके। क्लिनिकल गाइड टू कलर चेंज ओके। तो एनामेल क्या है, कलर चेंज के बारे में हमने बात किया, बोला था ना कि फ्लोर डार्क इन कलर है, तो एनामेल क्या है, व्हाइट कलर है, डेंटिन क्या है, येलो कलर है, फ्लोर ऑफ द पल्प चेम्बर क्या है, ग्रे है ठीक है, फ्लोर ऑफ द पल्प चेम्बर ग्रे है, और रूट कैनाल ओरिफिस डार्क ग्रे और ब्लैक। देखो ये रूट कैनाल ओरिफिस है, डार्क ग्रे और ब्लैक है ठीक है। पल्प स्टोन, पल्प स्टोन कौन सा कलर का है, ये देखो पल्प स्टोन होता है ना, पल्प स्टोन फर्स्ट ईयर में पढ़ा था ना, पल्प स्टोन सीमेंटिकल नहीं यार, क्या बोलते थे पल्प स्टोन को, और एक नाम क्या था पल्प स्टोन का, एनी वन रिमेम्बर्स? ओके
एनीवे तो पल्प स्टोन जो होता है, जो स्टोन फॉर्मेशन हो जाता है, कैल्सिफिकेशन हो जाता है, उसको पल्प स्टोन बोलते हैं। और पल्प स्टोन इज व्हाइट या डार्क येलो इन कलर होता है। ठीक है, तो ये एक एक क्वेश्चन था, एक एग्जाम में आया था, तो उसमें पूछ रहे थे व्हाट आर द इंस्ट्रूमेंट, जो चीजें यहाँ पे बता रहे हैं उसमें से कौन सा ओरिफिस लोकेशन में हमको हेल्प नहीं करता है। विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट हेल्प अस इन ओरिफिस लोकेशन। तो डायरेक्ट ऑपरेटिंग माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप ऑब्वियसली हेल्प करेगा हमको, अगर वी आर डूइंग थ्रू लूप्स इट विल हेल्प अस। DG16 एक्सप्लोरर, हम इसी से तो हम कैनाल देखते हैं। ओके, NOCL, NOCL से शैंपेन बबल इफेक्ट होता है। जैसे आपको कैनाल नहीं मिला तो आपने थोड़ा NOCL छोड़ दिया, देखो कुछ एफर्वेसेंस निकलेगा जहाँ पे आपका कैनाल है। तो दिस इज नोन एज शैंपेन बबल इफेक्ट, दिस एफर्वेसेंस इज कमिंग आउट। मिथाइलिन ब्लू, मिथाइलिन ब्लू भी कलर कर देता है ओरिफिसेस और फ्रैक्चर को। तो आंसर था H2O2, हाइड्रोजन पेरोक्साइड इज नॉट यूजफुल। ओके, सो हियर वी फिनिश द क्लास।